विकिपीडिया के अनुसार मूल रूप से अल्क्वोज के रूप में नियोजित स्टेशन 15 मई 2010 को नूर बैंक के रूप में रेड लाइन के हिस्से के रूप में खोला गया और 24 नवंबर 2020 को इसका नाम बदलकर अल सफा कर दिया गया। 8 जनवरी 2023 को ये स्टेशन का नाम बदलकर ऑन पैसिव कर दिया गया। यह अल मनारा स्ट्रीट के साथ प्रमुख जंक्शन के पास शेख जायद रोड पर स्थित है।